गाइस, क्या आपने कभी सोचा है कि एक ट्रेन को बनाने में कितना खर्चा आता होगा और एक ट्रेन की कीमत कितनी होती है? तो गाइस, आपकी पूरी ट्रेन की कीमत जानने के लिए आपको सबसे पहले इंजन और डिब्बों की कीमत जाननी होगी। तो कुछ रिपोर्ट की माने तो भारतीय रेल के इंजन को बनाने का खर्च लगभग 20 करोड़ जितना होता है। इसकी कीमत इतनी कम इसलिए होती है क्योंकि ट्रेन के इंजन को भारत में निर्मित किया जाता है। और बात करें कोच की, तो कोच को बनाने के लिए 20 करोड़ से ज्यादा पैसे लगते हैं। और बता दूं आपको, एक्सप्रेस ट्रेन में ज्यादातर 24 डिब्बे होते हैं। तो इस हिसाब से देखा जाए तो एक भारतीय रेल को बनाने की कीमत 68 करोड़ रुपए होती है। तो आप जान गए होंगे कि एक ट्रेन को बनाने में कितना खर्च आता है।